भारती महाचित्रगुप्त सभा के बैनर तले आप लोग चित्रगुप्त सभा ट्रस्ट के अंतर्गत बैठ करके आज इस डीडीए पार्क सेंट्रल पार्क अंतर्गत आज श्री चित्रगुप्त जी महाराज के जन्मोत्सव के पावन अवसर पर ओम आराधना जागरण मंडल सेक्टर 93 के सौजन्य से आप लोग यह भजन संध्या का आनंद ले रहे हैं। और ऐसे संगीतमय कार्यक्रम श्रीमद् भागवत कथा, श्रीमद् राम कथा एवं समस्त संगीतमय कार्यक्रम के लिए हमारी मंडली से संपर्क कर सकते हैं। जहाँ भी गुणानुवाद करना हो अब स्वतः याद करें और हम अपनी मंडली सहित प्रस्तुत होने का प्रयास करेंगे। आइए इस बाबा के चरणों में भजन रखते हैं। जिस बाबा के नाम का गुणगान हम दिन रात करते रहते हैं, उनकी कल्पना करते हैं और उनका चित्र जो है फोटो में या मूर्तियों में हम लोग महसूस करते हैं, भाव अपने भरते हैं। कवि ने बड़ा सुंदर भाव दिया। शांताकारं कमलनयनं चित्रगुप्त सुरेशं विश्वाधारं गगन सदृशं मेघवर्णं शुभांगं इरावती दक्षिणाकान्तं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे चित्रधर्मराजः सर्वलोकैकनाथः। बोले चित्रगुप्त भगवान की जय, मां इरावती की जय, मां दक्षिणा की जय। कि नाम है तेरा तारनहारा, नाम है तेरा तारनहारा, कब तेरा दर्शन होगा। जिनकी प्रतिमा इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, वो कितना सुंदर होगा। नाम है तेरा तारनहारा, नाम है तेरा तारनहारा, कब तेरा दर्शन होगा। जिसकी प्रतिमा इतने सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, वो कितना सुंदर होगा। काढ़ी तारे ये संतों की वाणी है, ये संतों की वाणी है, ये संतों की वाणी है। तेरे छवि पर मेरे भगवान ये दुनिया दीवानी है, ये दुनिया दीवानी है, ये दुनिया दीवानी है। बड़े भाव से उतर जाऊं, बड़े भाव से उतर जाऊं, जीवन में मंगल होगा। जिनकी प्रतिमा इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, वो कितना सुंदर होगा। भगवान सुर नर मुनि हरि साथ हैं, सुर नर मुनि हरि साथ हैं, सुर नर मुनि हरि साथ हैं। नारी
सारथ करें स्तुति कोटिक काम ल जाते हैं, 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 कोटिक काम ल जाते हैं। अपने कष्ट मिटाने को प्रभु अपने कष्ट मिटाने को प्रभु चरणों में बंधन होगा। जिसकी प्रतिभा इतनी सुंदर, कितना सुंदर होगा, कितना सुंदर होगा। नाम है तेरा तारनहारा, नाम है तेरा तारनहारा, अब तेरा दर्शन होगा। जिसकी प्रतिभा इतनी सुंदर, कितना सुंदर होगा, कितना सुंदर होगा। मन की मुरादें पाने को प्रभु चरणों में तेरे आते हैं, चरणों में तेरे आते हैं, चरणों में तेरे आते हैं। मन की मुरादें पाने को चरणों में तेरे आते हैं। ये जीव बड़ा स्वार्थी है, क्योंकि बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं स्वार्थ लाई करे सब प्रीति, सुनर मुनि की आई रीति। स्वार्थ लाई करे सब प्रीति, सुनर मुनि की आई रीति। जीव को जहाँ से अपने स्वार्थों की सिद्धि होती है, ये जीव स्वतः उस ओर चल पड़ता है। जाके जस भवतव्यता तैसी करे सहाय, आप ही आवे ताहि पे ताहि तहाँ ले जाए। इसकी जैसी अनुरक्ति होती, जैसी आसक्ति होती, वो ऐसी संगत में पहुंच जाता है। जिसको बाबा के चरणों में, भगवान के चरणों में प्रेम है, वो भगवान के मंदिर पे स्वतः पहुंच जाता है। और जिसको कहीं अन्य जीव से, अन्य वस्तुओं से लगाव होता है, वो स्वतः जीव उधर चल पड़ता है। क्योंकि आवत यही शरण अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आई न जाई। आवत यही शरण अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आई न जाई। ये भक्ति के मार्ग पे जीव कभी आ नहीं पाता है। इसलिए जब भी परमात्मा के चरणों में जाए, विनती करें तो कहें प्रभु हम आपकी शरण में रहना चाहते हैं, और ऐसी कृपा करो कि मेरा मन आपकी ओर से विमुख हो ही ना। क्योंकि दुनिया का जो माया का बाजार है, इसमें बहुत ही भांति भांति के खिलौने लगे हुए हैं, जिसमें मन बड़ा चंचल है। ये स्वतः भाग जाता है, एक जगह ठहरता नहीं है। पल भर में ये भजन अच्छी लग रही, पल भर के बाद ये अच्छा नहीं लगेगा। हमारा मन कहीं और पहुंच जाता है। यहाँ बैठे हैं, बैठे बैठे दिल्ली की शहर पे निकल गया, हरिद्वार भी घूम आया, जैसे मन की भावना वैसा पहुंच गया। परमात्मा ये हमारा मन आपके चरणों में निरंतर लगे, ऐसा वरदान दीजिए। मन की मुरादें पाने को प्रभु चरणों में तेरे आते हैं, चरणों में तेरे आते हैं, चरणों में तेरे आते हैं। हम हैं प्रभु जी बालक तेरे, तेरे ही गुण गाते हैं, तेरे ही गुण गाते हैं, तेरे ही गुण गाते हैं। अवश्य पार उतरने को प्रभु अवश्य पार उतरने को प्रभु चरणों में बंधन होगा। इनके प्रतिमा इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, वो कितना सुंदर होगा। नाम है तेरा तारनहारा, नाम है तेरा
जब तेरा दर्शन होगा, जिसकी प्रतिमा कितनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा। बोलिए चित्रगुप्त भगवान की जय। आइए एक